आज के बजट में बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं थी कि राहत होगी क्योंकि राहत कोई बात होती नहीं क्योंकि जो इंटरिम बजट होता है तो इंटरिम बजट जो रहता है वो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट ही होता है गवर्नमेंट की तरफ से इसलिए टैक्सेशन में तो कोई चेंज होने की बात पॉसिबल भी नहीं होती इस बजट में लेकिन हम मान के चल रहे थे कि इस बजट में प्रोसीजरल इम्प्रूवमेंट्स जो सरकार करना चाहेगी वो कर सकती है उसकी उम्मीद थी वो नहीं मिली है तो इसलिए टैक्सेशन में थोड़ा सी निराशा है कि टैक्स क्लैप तो चेंज नहीं होने वाला था कम से कम कुछ जो प्रोसीजर में इंप्रूवमेंट हो जाना चाहिए था वो इंप्रूवमेंट नहीं हुई है दूसरा आ, पुरानी टैक्स लाइब्रिटी के दस हज़ार और पच्चीस हज़ार रुपये जिनके बहुत पुराने आउटस्टैंडिंग थे 2009 से पहले के आउटस्टैंडिंग थे सरकार ने कहा है कि उसको रिकवर नहीं किया जाएगा तो 2009 और 10 के पहले के पुराने वाले रहने वाले लोग बहुत कम होंगे कि जिनकी आउटस्टैंडिंग है इसलिए वो भी कोई ऐसी मेजर राहत नहीं है बजट में आ, बहुत सारी बातें वित्त मंत्री जी ने कहा कही है कि टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाएगा रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा दिया जाएगा ये बातें अच्छी हैं मगर वो इंटेंशन है क्योंकि फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच है इस बजट में इससे ज़्यादा का बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं था उनके लिए भी भूलने का तो फाइनेंस मिनिस्टर ने अपनी स्पीच में टूरिज्म और महिलाओं के लिए गरीबों के लिए किसानों के लिए और युवाओं के लिए ये चार उन्होंने कहा है कि चार सेक्टर को जोर दिया जाएगा अगर हे दिया जाता आहे तो बहुत अशी बात होती सर काय सांगाल आजचं जो काही बजेट सादरीकरण करण्यात आलं सर्वसामान्यांना काय दिलासा मिळालं आहे तर हे इंटरनिम बजेट असल्यामुळे नमस्कार मी डॉक्टर सुहास बदे वाईस प्रेसिडेंट इंडस्ट्रीय हे इंटरनिम बजेट असल्यामुळे याच्यात खूप असे डिटेल हे नव्हतं आम्हाला मला असं वाटतं पर्सनली की पूर्ण बजेटसाठी वाढ पाहायला पाहिजे पण इच्छा फॉर्वर्ड लुकिंग बजेट काही काही सेक्टरसाठी टुरिझम अॅग्रिकल्चर फायवरी फायवरी या सेक्टरमध्ये जे प्रोविजन गव्हर्नमेंटनी सांगितलेलं आहे ते खूप फॉवर्ड लुकिंग आहे डेफिनेटली इलेक्शन इयर असल्यामुळे इलेक्शनला समोर ठेवून बनवलेलं बजेट आहे विच इज विच इज ओके दी रुलिंग पार्टीचा तो प्रोवेटिव्ह आहे बट आ, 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 हे जे काही बजेटमध्ये प्रोव्हिजन्स बांधल्या गेले आहे त्याचं इम्प्लिमेंटेशन कसं होतं ह्याच्याकडे थोडंसं याच्यामुळे थोडंसं लक्ष ठेवावं लागेल बट फॉवर्ड लुकिंग बजेट आहे बरेचसे प्रोव्हिजन्स आहेत टुरिझमसाठी विदर्भासाठी ॲग्रिकल्चर फिशरीज ह्यासाठी खूप साऱ्या प्रोव्हिजन्स आहेत पण बघायला लागेल की ते कसं इम्प्लिमेंटेशन स्टेट गव्हर्नमेंट आणि सेंट्रल गव्हर्मेंटच्या माध्यमातून होतं थँक्यू